हेलो फ्रेंड्स, सो आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे सिग्नी के इस ND फ़िल्टर की। मैंने सिग्नी की वेबसाइट से लिया है ND16। और इसका प्राइस मेरे को पड़ा है अप्रॉक्सीमेटली 1400। चलिए देखते हैं क्या आता है बॉक्स में। बॉक्स काफ़ी छोटा है, मेरे को डाउट हो रहा है इन्होंने इसके साथ पाउच दिया भी है या फिर नहीं। लेट्स सी। ND फ़िल्टर, पॉकेट DSLR और प्रिंट प्राइस इसका कुछ 1800 लिखा हुआ है। देखते हैं ऐसा है ओके। अच्छा, इन्होंने इसके साथ मुझे कुछ नहीं दिया है, पाउच दिया है इन्होंने। और ये इसका ND फ़िल्टर है। ओके, अच्छा लगा के दिखाऊँ मैं आपको अभी ही। क्लीनिंग प्लग जो पाउच के साथ है, और स्काईविक अच्छी कंपनी है जितना मैंने देखा रिव्यूज़ में, तो उसमें मैंने इनको ऑप्ट किया। तो मैं दिखाता हूँ, ये मैंने इसका उतार लिया है, ये किया ये काफ़ी अच्छा है भी है, ग्लास काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है इसका। देखिए साइड में सामने ये लॉन्ग एक्सपोजर वगैरह में बहुत काम आएगा। हाँ, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, मैं इसको लगाता हूँ इसमें। देखिए ये वाइट आपको किस कलर का दिखेगा। इट्स ऑलमोस्ट ब्लैक, क्योंकि ND16 है। इट्स लाइक 3 स्टॉप्स का होता है। सो स्टॉप्स में होता है ND में 1 स्टॉप, 2 स्टॉप, 3 स्टॉप, 10 स्टॉप्स। सो मैंने इन इसके ऑप्शंस में ये मैक्सिमम है इस टाइम मार्केट में अवेलेबल। जब आपकी वीडियो देखो मे बी ये अवेलेबल वो में भी ND16 का 24-32 आ गया कुछ। अगर नहीं आया होगा तो दिस विल बी द स्टिल मोस्ट डार्केस्ट। तो दैट्स द डिफरेंस। सो मैं अभी इसको कुछ दिनों के लिए यूज़ करूँगा, देन अगर आपको कुछ डाउट्स हो तो आप पूछ सकते हो। मैंने मोस्टली ये लिया है लॉन्ग एक्सपोजर्स के लिए, मिल्की वाटर फोटोज़ के लिए। हाँ, वीडियोस में भी काम आएगा जब बहुत ज़्यादा एक्सपोजर होगा बाहर, जैसे गर्मी आ रही है तो मे भी तब। क्लीनिंग क्लॉथ इसको, और इसकी कैप है, लगा देता हूँ। देख सकते हैं छोटा नहीं है, काफ़ी सही है। सो इट्स लाइक कि मेरा 1+70 है, तो उसका कैमरा इज़ वन ऑफ द फोन जिसका कैमरा काफ़ी नीचे होता है, तो ये उसको आराम से लग रहा है। तो इफ़ मैं रफ आइडिया दूँ तो हाँ, अगर उससे भी हल्का सा नीचे तक जा रही है तो आप सिग्नी के कोई भी आप लेंसेज लें, मोस्टली चल जाएंगे आपके फ़ोन्स में, क्लिपिंग में इशू नहीं है। थैंक यू गाइस।
Comment below if you have any questions or any doubts, or if you want any specific thing to show using this. So guys, अब मैं आपको इसका एक सैम्पल दिखाऊंगा. देखिए, so it's like मैंने स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन किया है अपने OnePlus में, एंड सी ये ऐसे मैंने हटाया जैसे ही ND, सो यू कैन सी कितना ओवर एक्सपोज्ड है पिक्चर. एंड जैसे ही मैं लगाता हूँ, सो इट्स लाइक परफेक्ट. कलर्स काफ़ी सही आते हैं. तो लॉन्ग एक्सपोजर दिन के टाइम बहुत यूज़ होगा, काफ़ी अच्छा यूज़फुल